आज हम हमारी इकाई 5 जिसका नाम है चिड़ियाघर की सैर। ध्यान से सुनिए। यह है चिड़ियाघर। चिड़ियाघर में गीता अपने दादाजी के साथ चिड़ियाघर जाती है। कल गीता अपने दादाजी के साथ चिड़ियाघर गई थी। उसने देखा कि शेर के पिंजरे के पास बहुत भीड़ थी। शेर गरजा तो सब डरकर पीछे हट गए। सामने लोग लंगूर को मूंगफली और केले खिला रहे थे। बंदर को। इस पर दादाजी ने कहा, देखो यह लिखा है चिड़ियाघर में जानवरों को खाना देना मना है। यानी कि वहाँ पर एक सूचना लिखी हुई है, तख्ती पर लिखा हुआ है। इस पर गीता बोल उठी, दादाजी वह देखिए काले मुंह का बंदर। उसे देखकर दादाजी हंस पड़े और बोले, बिटिया वह लंगूर है। लंगूर का मुंह काला होता है। अब एक जगह पर गेंडा दिखाई दिया जिसकी नाक पर बड़ा सा सींग था। साथ वाले बाड़े में लंबी गर्दन वाला जिराफ धीरे धीरे टहल रहा था, यानी कि घूम रहा था। गीता दादाजी को खींचते हुए आगे ले गई। वहाँ भालू 2 पैरों पर खड़ा था। एक तालाब में रंग बिरंगी मछलियाँ और बतख तैर रही थी। गीता ने दादाजी को दूसरी ओर इशारा करते हुए दिखाते हुए कहा, दादाजी दादाजी वह देखिए पत्थर चल रहा है। इस पर दादाजी ने उसे समझाते हुए कहा, बोले बिटिया यह कछुआ है। जब उसे डर लगता है तो वह अपनी गर्दन और अपने हाथ पैर अपने खोल में छिपा लेता है। यहाँ पर खोल यानी कि कछुए के ऊपर का जो सख्त भाग होता है उसे कहते हैं खोल, यानी कि यह खोल उसका रक्षक है, यानी कि उसकी रक्षा करता है। एक बड़े तालाब में मगर तैर रहे थे। जैसे एक मगर ने मुंह खोला, गीता ने डरकर दादाजी का हाथ पकड़ लिया, यानी कि वह घबरा गई। कुछ और आगे एक बड़ा सा पिंजरा था जिसमें बहुत सी चिड़िया थी। गीता ने खुशी से ताली बजाई। यह देखो हरियल तोता, यानी हरे रंग का तोता। हाँ, और इधर देखो वह सफ़ेद वाला विदेशी काका कौवा है, उसे कातुआ कहते हैं। गीता चहक कर बोली, दादाजी कुछ चिड़िया तो हमारे घर के पास भी दिखाई देती, जैसे कि गौरैया। पिछले साल पिकनिक पर हमने बाग में नाचता हुआ मोर भी देखा था। दादाजी ने गीता को बताया कि सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग होता है। वह देखो शुतुरमुर्ग पेड़ की छाया में खड़ा है। चिड़ियाघर में हाथी और ऊंट की सवारी भी कर सकते हैं। सामने आइसक्रीम का एक ठेला था, यानी कि दुकान। दादाजी ने अपनी लकड़ी टिकाई और गीता के लिए आइसक्रीम खरीदी। अब तक दोनों थक चुके थे। वे चिड़ियाघर के दरवाजे से बाहर आए, बस पकड़ी और अपने घर आ गए। इस तरह इस चिड़ियाघर में अलग अलग तरह के पंछी और पशु यहाँ पर दिखाई दिए। इस तरह आज हमने चिड़ियाघर की सैर की।